गाइस, आज के समय में हर कोई किसी न किसी देश का नागरिक होता है। जिस देश में वो पैदा होता है उसे उस देश की नागरिकता मिल जाती है। पर क्या आपको पता है कि अगर कोई प्रेग्नेंट वुमेन प्लेन में डिलीवरी देती है और अगर वो प्लेन उस समय यूनाइटेड स्टेट के ऊपर से उड़ के जा रहा है तो उस बेबी को ऑटोमेटिकली यूनाइटेड स्टेट की नागरिकता मिल जाती है ना कमाल। ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए।